ओम साईराम बाबा साईराम एवं भगवान धन्वंतरी को मो स्मरण करी आपण मानक स्वागत करछि आम यूट्यूब चैनल श्री गुरु आयुर्वेदिक एंड ऑर्गेनिक को। आज मु आपण मानक पई नै आसी आमिल ब्रांड रो फिपाटोल टैबलेट जोटा कि आज हम डिटेल्स यार रिव्यू करवा यार फायदा संपर्क में जानिबा ता सहित कंपोजिशन यूजेस प्राइस। तो चलंतु डेरी न करी वीडियो को स्टार्ट करवा। लेट्स गो। तो फिपाटोल टैबलेट जोटा कि आमिल ब्रांड रो तो एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ आंटी इनफेक्टिव टू कंट्रोल इन्फेक्शन जोटा कि सब प्रकार इन्फेक्शन कंट्रोल कर फिफाट्रोल टैबलेट मुख्य भूमिका ग्रहण करता है जोटा कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। तो देखु प्रोवाइड मल्टी सिम्पटम रिलीफ जपरी कोल्ड एंड फ्लू ता सहित रिड्यूस नाजाल एंड चेस्ट कंजेशन फाइट रेस्पिरेटरी एलर्जेंस। तो आपन जदि बार बार ठंडा सर्दी काश कफ ज्वर होची तेबे ए फिफाट्रोल टैबलेट आपन पई पूरा पूरी इफेक्टिव हम। देखु बहुत पेसेंट टिके पवन बाजिगले किंबा किसी डस्ट इन्फेक्शन रे तो विभिन्न प्रकार एलर्जी प्रॉब्लम होता है सहित ठंडा ये एलर्जी कारण ठंडा होता है काश होता है ज्वर होता है। तो ये फिफाट्रोल टैबलेट जोटा कि सब प्रकार इन्फेक्शन और एलर्जी मुक्त कर पूरा पूरी साहाय्य करता है। तो मेनली सीजन चेंज हेले बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होता है किंबा अन्य कारण बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन करता है। जदि आप बॉडी रे इम्यूनिटी कमी जाऊँगी तेरे बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन होता है। तो ये आप शरीर इम्यूनिटी को बूस्ट करिवारे मुख्य भूमिका ग्रहण करता है। शरीर रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाई थाए जहाँकि फाइट करे सब प्रकार इन्फेक्शन सहित बैक्टीरिया सहित भाइराल सहित। तो जदि आप फिफाट्रोल टैबलेट खाऊँच तेरे आपंकर सब प्रकार इन्फेक्शन ये मुक्ति कर। तो जो मानू ठंडा होची नाकरू पानी भरुची सहित आपणकर नाक ब्लॉक होगी रोची तेरे फिफाट्रोल टैबलेट जदि आप यूज कर से सब समस्या आप मुक्ति पाइपर। सहित जो मानकर काश होची सहित अपर रेस्पिरेटरी पार्ट रे जदि आप इन्फेक्शन नौची जदि आप फिफाट्रोल टैबलेट यूज कर मुक्ति पाइपर। और सब प्रकार जदि आप ज्वर एनी टाइप ऑफ ज्वर फिफाट्रोल टैबलेट मुक्त करता है। जपरी आप डेंगू ज्वर होची तो डेंगू ज्वर है साधारणतः आपंकर शरीर प्लेटलेट परिमाण कमी जाए। जदि आप फिफाट्रोल टैबलेट खाऊँ तेज आप शरीर जो प्लेटलेट परिमाण ये बढ़ाइबारे पूरा पूरी हेल्पफुल अटे। तो प्लेटलेट परिमाण बढ़ले आप सब प्रकार इन्फेक्शन एलर्जी मुक्त करिवारे ये पूरा पूरी साहाय्य करता है। एनादर बेनिफिट होची जो मानकर शॉर्ट थ्रोट प्रॉब्लम रोची गला दरज गला आपड़ जो कौन खाद्य खाई जदि ढोकी पारूना ता सहित गलार कथा कहले बसी जाऊँगी जदि एनी टाइप गलार प्रोब्लेम रोची जदि आप फिफाट्रोल यूज कर से गलार एनी टाइप गला प्रोब्लेम आप मुक्ति पाइपर। तापर जदि आप चेस्ट रे किसी प्रोब्लेम रोची चेस्ट कंजेशन रोची तो छाती भारी है भाया लगुच छाती रे म्यूकस भर्ती होती तेज जदि आप फिफाट्रोल टैबलेट खाऊँ तेज से मुक्ति पाइपर। तो रेस्पिरेटरी एलर्जी थर टिके डस्ट रे जदि आप संस्पर्श तेरे देखिए छिंक हो जाए बहुत जन को नाकरू पानी बाहर पवन बाजिले नाकरू पानी बाहरी जाए। तो ये समस्या रोची एलर्जी समस्या तेरे फिफाट्रोल टैबलेट जदि आप यूज करेंगे तेरे से सब समस्या मुक्ति पाइपर। एनादर बेनिफिट हो जदि आप बॉडी पेन रोची इन्फेक्शन जो इन्फ्लामेशन रोची बॉडी पेन रोची हेडेक प्रोब्लेम रोची मुंड बिंधा रोची तेरे से सब समस्या मुक्त कर फिफाट्रोल टैबलेट मुख्य भूमिका ग्रहण करता है। तो यहाँ गोटे आंटीबायोटिक कहवा गले अत्युक्ति हेनी जहाँकि आप सब प्रकार रोग मुक्त कर। तो आसतु एवं आम जाना यार कंपोजिशन संपर्क क्यों कौ जड़ीबूटी ये फिफाट्रोल टैबलेट प्रस्तुति जहाँकि आम सब प्रकार इन्फेक्शन और एलर्जी मुक्त कर पूरा पूरी साहाय्य कर। तो आसतु आम जाना। तो देखूँ ए मेनली मिसी तुलसी गिलय कुटकी डारू हल्दी चिरेईता सहित करंज मोत एवं अपरमर्क। तो आसतु यही सब जड़ीबूटी ताठार अधिक आहरी देखूँ केते गुड़ी जड़ीबूटी मिसी देखूँ। तो एमती बहुत गुड़े संजीवनी बटी सुदर्शन घनबटी तो यहीपरी मृत्युंजय रस तो यही बहुत गुड़े जड़ीबूटी फिफाट्रोल टैबलेट प्रस्तुत होती जोटा कि आयुर्वेदिक टैबलेट एथिरे कौन साइड इफेक्ट नहीं जहाँकि आपण बॉडी पाई पूरा पूरी हेल्पफुल अटे। तो फास्ट देखा तुलसी तुलसी काम कौन जोटा कि फाइट करे आपंकर भाइराल एवं बैक्टीरियल इन्फेक्शन को जहाँकि आपण बॉडी रोग सृष्टि करे मुक्त कर तुलसी साहाय्य करता है। नेक्स्ट हूँ गिलय गिलय जोटा कि आप बॉडी रे डिफेन्स सिस्टम क्रिएट करे आपण बॉडी रे इम्यूनिटी बढ़ाए रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाइबारे गिलय मुख्य भूमिका ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट हूँ कुटकी कुटकी जोटा कि आपंकर बॉडी रे मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करे
जोटा कि आपन फास्ट रिकवरी हो पार एनी टाइप ऑफ डिजीज रु। नेक्स्ट हूँ दारू हल्दी जोटा कि बैक्टेरिया इन्फेक्शन को फाइट कर सहित रिलीव कर एनी टाइप ऑफ इन्फ्लामेशन जब बॉडी आप इन्फ्लामेशन रोचे से मुक्त कर। नेक्स्ट हूँ चिरेता चिरेता जोटा कि आप बॉडी रे एनी टाइप ऑफ पेन मुक्ति कर बॉडी जब डिस्कम्फर्ट अच्छी आप कंफर्टेबल फिल कर रही पारना तेरे से सब समस्या मुक्त कर चिरेता साहाय्य करें। नेक्स्ट हूँ करंज करंज जोटा कि रिलीव करे कोल्ड एंड एनी टाइप ऑफ नाजाल एंड चेस्ट कंजेशन जदि आप नाक ब्लॉक हो जाऊ तो चेस्ट भारी है भाया लगुच छाती भारी हो ठंडारू म्यूकस जदि भर्ती होगी रोचे तेरे ठंडा प्रोब्लेम मुक्त कर करंज पूरापूरी हेल्पफुल अटे। नेक्स्ट हूँ मौत मौत जोटा कि आप बॉडी में टॉक्सिन जिते प्रकार विषाक्त पदार्थ अच्छी से गुड़ को रिमूव कर मौत पूरापूरी साहाय्य करता है। नेक्स्ट हूँ अपमर्क अपमर्क जो आंटी ऑक्सीडेंट स्ट्रेंथ बॉडी एंड टिश्यू बॉडी टिश्यू को आपन को स्ट्रेंथ दबारे अपरमक पूरापूरी साहाय्य करते जोटा कि आंटी ऑक्सीडेंट रूप में परिचित। तो यहाँ हूँ फिफाट्रोल टैबलेट जोटा कि इम्यूनो मॉड्यूलेटर एंड एंटी ऑक्सीडेंट फॉर फास्ट रिकवरी आप बॉडी को रिकवर कर पूरापूरी साहाय्य करते हैं। तो देखूँ यहाँ गोटे नेचुरल फॉर्मुलेशन 5 फाइटोमिनरल्स एक्टिव कंपाउंड्स एंड 8 बोटानिकल एक्सट्रैक्ट रू सब प्लांट रू ये चेरमूल प्रस्तुत होती ता सहित फाइटोकेमिकल्स तो जो प्लांट जो फाइटोकेमिकल्स जो अच्छी से बना जाइए। तो जानिले ये फिफाट्रोल टैबलेट केते गुड़िए बेनिफिट्स तो जदि आप यूज कर तो सब प्रकार आप फायदा पाइपर इन्फेक्शन और आलर्जी मुक्ति हो पारे। तो ये आसते आम जाना फिफाट्रोल टैबलेट प्राइस केते। तो देखो यार प्राइस हूँ 223 223 टंका। तो ये 30टा टैबलेट रोचे जोटा कि आमिल ब्रांड आयुर्वेदिक मेडिसिन आप घर पाखे लोकल आयुर्वेदिक मेडिसिन स्टोर ये फिफाट्रोल टैबलेट अवेलेबल अटे अदरवाइज आप ऑनलाइन में ऑर्डर करेंगे। तो नेक्स्ट देखिए आसतु यार यूजेस संपर्क डोजेस संपर्क। तो डोज देखूँ जो मैंने आडल्ट से गोटे रु 2टा टैबलेट यूज करेंगे दिन को 2 थर कि 3 थर आपड़ फास्ट लो डोज रु आरंभ करूँ कले बहुत भल। जदि आपको अधिक सिम्पटम देखा तेज आप 3 थर यूज करेंगे तापर 2टा टैबलेट तो फास्ट आप गोटे टैबलेट यूज करूँ तापर बढ़े 2टा टैबलेट यूज करेंगे दिन को 2 थर स्टार्ट करूँ। देन हूँ चिल्ड्रेन जो मैंने 6 ରୁ 12 वर्ष से मैंने हाफ रू 1 टैबलेट यूज करेंगे दिन को 2 थर। तो जानिले तो कंटिन्यू एटलिस्ट फॉर 5 डेज करूँ आप निजे जानीपारे। तो जानिले आज ये फिफाट्रोल टैबलेट बेनिफिट ता सहित तार इनग्रेडिएंट्स प्राइस यूजेस तो ये पूरापूरी आप बेनिफिशियल हम। तो आप 1 मंथ पूरापूरी कंटिन्यू जदि करदे आप सब प्रकार इन्फेक्शन आलर्जी ऑटोमेटिक मुक्ति पाइपर। तो जदि यही नुआ नुआ इनफॉर्मेटिव वीडियो देखा चाहते ताले प्लीज़ कमेंट करेंगे सहित लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने के भी भूलें। थैंक्स फॉर वाचिंग बाय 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 बाय।